Hello and welcome to the Ashish Math guys. So today I am going to discuss about the very important topic for all of you guys, that is the Sutra peak, right? So in this session I will discuss everything about the Sutra peak, and this is a very important for the UPSC mission 2020, 2021 and 2022 guys. So please subscribe this channel and don't forget to press the bell icon. And this is presented by me, Ashish sir. You can follow me on an Academy Plus platform guys, and by using this code, this is my code guys, so by using this code you are able to obtain the 10% off on any category. This is my code, SHIBGOBAND1001-501, right? And after applying this code you are able to obtain the 10% off on any category, right? So without wasting my time your time guys, we are moving to the topics. So topic is the Sutra peak, right? And the government has unveiled a program to research the indigenous cow, that is the Sutra peak. And Sutra peak is the scientific utilization through the research augmentations prime minister product for the indigenous cows, right? And it is led by the Department of Science and Technology, and it is supported by the Department of Biotechnology and the Council of the Scientists and Industrial Research and the Ministry for the IUS. You can say that the IUS, that is the Ayurveda, Unani and Siddha Homeopathy, and among the other, and the Indian Council of the Medical Research as a partner, right? And it has a 5 themes: uniqueness of the indigenous cows, and prime product from indigenous cows for the medicine and health, prime product from the indigenous cows for the agriculture applications, right? And prime product from indigenous cows for the for food and nutrition, prime product from indigenous cows best utility item, right? And what are the aims and the objectives? Scientific research on completed the characterization of the milk and milk product deriving from the Indian indigenous cows, and scientific research for the nutrition on the nutrition and the therapeutic properties of the curd ghee prepared from the indigenous breed of the cows by the traditional method, and development of the standard for the traditionally processed dairy product of the Indian cows, right? तो ये आपका complete था English में. अगर हिंदी में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे government के द्वारा एक अभी program जो है वो किसके अनिभित लाया गया indigenous cow पे, मतलब स्वदेशी काऊ के प्रोग्राम पे रिसर्च करते हुए, और ये जिसका नाम रखा गया सूत्रा पिक. सूत्रा पिक का फुल फॉर्म होता है साइंटिफिक यूटिलाइजेशन थ्रू रिसर्च ऑगमेंटेशन प्राइम प्रोडक्ट फ्रॉम द इंडिजीनियस काउस. तो ये जो है एक तरीके से डाटा साइंस एंड टेक्नोलॉजी DST के द्वारा ये शुरुआत किया गया है, और ये सपोर्टेड किया गया था किसके द्वारा किया गया है, बाई द डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. दूसरा में अगर हम लोग बात करें तो ये जो है आपका काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च के द्वारा जो है सपोर्ट किया जा रहा है, एंड द मिनिस्ट्री फॉर आयुष, ठीक है, आयुष के द्वारा भी सपोर्ट किया जा रहा है. आयुष का मतलब हो गया आयुर्वेदा, उन्नी, सिद्धा एंड होम्योपैथी एमोंग अदर, एंड इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च एज ए पार्टनर. तो यहाँ पर ये सब मिलकर साथ में कोलाब्रेशन के साथ काम कर रहे हैं. अगर हम लोग बात करें यहाँ पे गाइस, तो इसका 5 थीम ये है कि जो भी इंडिजीनियस जो स्वदेशी गाय हैं उनका यूनिकनेस बढ़ाना, दूसरा प्राइम प्रोडक्ट जो भी इंडिजीनियस काउ से जो होता है उनके लिए मतलब मेडिसिन और हेल्थ में यूज करना, दूसरा जो है एग्रीकल्चर जो भी प्राइम प्रोडक्ट जो भी स्वदेशी गायों से जो उत्पन्न होता है तो उनका जो एग्रीकल्चर एप्लीकेशन है तो उसके लिए भी हम लोग यहाँ पर उसके लिए भी उसका भी यहाँ पे थीम है. एंड
जो भी स्वदेशी गायें होती हैं उनके फूड एंड न्यूट्रिशन के लिए भी यहाँ पे बात किया जा रहा है, एंड जो भी स्वदेशी गायें हैं उनका जो है बेस्ट यूटिलिटी आइटम पे भी फोकस किया जाएगा। और यहाँ पे जो है इसका मेन एम और ऑब्जेक्टिव ये है, आप बोल सकते हैं गाइस कि साइंटिफिक रिसर्च जो भी कंप्लीट कैरेक्टराइजेशन है का है, जैसे मिल्क का या फिर आप बोल सकते हैं मिल्क प्रोडक्ट का जो भी तो पूरा जो है यहाँ पे साइंटिफिक रिसर्च किया जाएगा। जो भी मिल्क प्रोडक्ट होते हैं, जो भी इंडिजीनियस, जो भी भारत के स्वदेशी गायों से जो भी यहाँ पे मतलब एक तरीके से जो भी इंफॉर्मेशन लिया जाता है, तो ये सारा चीज़ पे रिसर्च करने के द्वारा बात किया जा रहा है। साइंटिफिक रिसर्च जो न्यूट्रिशनल है या फिर थेरेप्यूटिक्स है, प्रॉपर्टीज है जैसे कि कर्ट्स का, या फिर घी जो बनाया जाता है जो ट्रेडिशनल मेथड से, जो भी हमारे स्वदेशी जो मतलब अलग अलग गायों की जो प्रजाति होती है उनके द्वारा जो ट्रेडिशनल मेथड से जो घी और दूध दही जो बनाया जाता है, तो उसका साइंटिफिक रिसर्च करना न्यूट्रिशनल पे या फिर थेरेप्यूटिकल प्रॉपर्टीज पे, ठीक है। दूसरा जो है वो डेवलपमेंट जो भी आपका करना किस चीज़ पे, जो भी डेयरी प्रोडक्ट होता है जो कि इंडियन ओरिजिन काउज होते हैं उनका जो है डेवलपमेंट करने के भी बारे में इसमें बात किया गया है। तो यही था कंप्लीट आर्टिकल गाइस, अगर समझ में आ गया। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन गाइस, एंड वीडियो को लाइक करिए। अच्छा लगा तो लाइक करिए, अगर अच्छा नहीं लगे तो बिल्कुल डिसलाइक कर सकते हैं, लेकिन डिसलाइक क्यों किया उसका रीज़न ज़रूर बताएंगे गाइस, ताकि मैं उसको नेक्स्ट क्लास में अच्छे से क्या कर सकूँ, सुधार सकूँ, ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। और अगर आप मेरे साथ और भी बहुत सारे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़ सकते हैं, और ये रहा पूरा इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया के बारे में। आप मेरे साथ ये सारे चैनल पे जुड़कर पढ़ाई जो है, जो भी क्लासेज होती है उसका नोटिफिकेशन वहाँ पे सारा PDF और क्लास का जो भी वीडियोज होता है वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए यही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन था, इसी इन्फॉर्मेशन के साथ वीडियो को रैपअप करते हैं। बाय बाय, टेक केयर, बेस्ट ऑफ लक, गॉड ब्लेस यू गाइज, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।